एक गांव में एक मोटा सा अकेला कुत्ता रहता था। नाम था शेरू। दिन भर बैठा रहता, कोई दोस्त नहीं, कोई बात करने वाला नहीं। एक दिन बारिश हो रही थी, तभी एक नन्ही सी बिल्ली का पति हुई उसके दरवाजे पर आ गई। शेरू ने पहले गुर्राया, पर फिर उसका मासूम चेहरा देख वो चुप हो गया। उसने उसे अपने पास जगह दी और वहीं से शुरू हुई एक अनोखी दोस्ती। अब शेरू और बिल्ली साथ खाते, खेलते और सोते थे। गांव वाले हैरान थे, जो कभी बिल्लियों के पीछे भागता था अब उसके लिए खाना छोड़ देता है। फिर भी किसी ने वीडियो लाइक नहीं किया।